बंदर अचानक भागते हुए बड़ी जहाज की तरफ दौड़ता है और तेजी से सीढ़ी चढ़कर जहाज के कंट्रोल रूम में पहुंच जाता है। वहां बंदर जोर जोर से चिल्लाता है और कैप्टन के सामने बैठकर खतरे के बारे में बताता है। कैप्टन तुरंत सामने की ओर दौड़ता है और सभी यात्रियों को सतर्क करता है। कैप्टन और बंदर के पीछे पीछे सारे यात्री भी घबराकर दौड़ते हैं। फिर सभी लोग जहाज के अंदर से नीचे उतर आते हैं। तभी अचानक जहाज में भयानक धमाका होता है। आग और काला धुआं आसमान की ओर उठने लगता है। सब लोग डर के मारे यह दृश्य देखते रहते हैं। आखिर में कैप्टन धीरे से झुककर उस बहादुर बंदर के सिर पर हाथ फेरता है। इस बहादुर बंदर के लिए एक लाइक सब्सक्राइब तो